वेलकम स्टूडेंट्स। आज आम गोटे पोएट्री डिस्कसन करिया द नोबल नेचर। तो नोबल अर्थ होची महत्व, नेचर नेचर रो गोटे अर्थ होची प्रकृति, तो आ गोटे होची गुण। तो महत् गुण। तो प्रथमे पोएट विषय टी जानिबा हम। तो पोएट एटारे पोएट होचंती बेन जॉनसन। बेन जॉनसन वाज an English Renaissance dramatist, poet and actor। तो बेन जॉनसन ये कि कवि 1572 जन्मग्रहण करथिले एवं 1637 मसीह मृत्युवरण करथिले। an English Renaissance dramatist, तो से इंग्राजी रे जेतबेले नवजागरण होइतिला, तो इंग्राजी रो नवजागरण समय से जने ड्रामाटिस्ट अर्थ होची नाट्यकार बा रेनेसांस अर्थ नवजागरण। पोएट अर्थ होची कवि, एक्टर होची जने कलाकार। से जने इंग्राजी नवजागरण समय जने नाट्यकार थिले, कवि एवं जने एक्टर थिले। ए कंटेम्पोरारी ऑफ विलियम शेक्सपियर। तो कंटेम्पोरारी अर्थ होची समसामयिक। विलियम शेक्सपियर करो जन फेमस पोएट जे कि विलियम शेक्सपियर, तो तांकर से समसामयिक थिले। ही इज बेस्ट नोन फॉर हिज कॉमेडी ऑफ ह्यूमर। तो से तांकर कॉमेडी ऑफ ह्यूमर पाई से बहुत प्रसिद्ध थिले, विथ ए टोन ऑफ सैटायर। जॉनसन्स पोएट्री लाइक हिज ड्रामा इज इन्फॉर्म्ड बाय हिज क्लासिकल लर्निंग। तांकर पोएट्री गुडी करे बा जॉनसन को पोएट्री गुडी करे बा कविता गुडी करे, तो क्लासिकल लर्निंग रो सूचना देता है। इन दिस पोएम, तो यही पोएम रे द नोबल नेचर ही टॉक्स अबाउट द क्वालिटीज दैट मेक्स ए मैन नोबल। तो यही पोएम रे जो महत् गुण विषय से कहिसंती कि गुण ही जने व्यक्ति को महत् करिया संपर्क से कहिसंती। ही कंपेयर्स मैन टू ए स्टडी ओक एंड टू ए डेलिकेट लिली इन सपोर्ट ऑफ हिज व्यू। तो तांको मत अनुसार तो से कहिसंती जे जने व्यक्ति को शक्तिशाली वृक्ष सहित जहाँकि ओक ट्री सहित तुलना करचंती एवं जो कोमल बा सूक्ष्म लिली सहित व्यक्ति को से तुलना करचंती। तो बर्तमान आम देखा वी लव ब्यूटीफुल थिंग्स अराउंड अस। आम चतुर्पार्श्व थिबा सुंदर जिनस गुड़िक आम भल पाऊ। अराउंड अस, अराउंड तो आम चतुर्पार्श्व थिबा। तो द हिल्स एंड ट्रीज अट्रैक्ट अस। द हिल्स एंड ट्रीज अट्रैक्ट अस। तो पहाड़ गुड़िक गछ गुड़िक आमको आकर्षित करिथांती। गुड एंड नोबल पर्सन्स ऑल्सो इम्प्रेस अस। तो भल व्यक्ति माने एवं महत् व्यक्ति माने मध्य आमको इम्प्रेस करिथांती, जहाँकि प्रभावित करिथांती। ऑल नोबल थिंग्स इन्फ्लुएंस अस। तो समस्त सुंदर बा महत् जिनिस गुड़िक आमको प्रभावित करथांती। लाइक महत् पीपुल बा महत् पर्सन माने मध्य महत् व्यक्ति माने जे बेले आमको आकर्षित करछन। तो ऑल नोबल थिंग्स इन्फ्लुएंस अस। इन दिस कंटेंट लेट्स रीड द पोएम द नोबल नेचर गिवन बिलो। तो द नोबल नेचर, तो बर्तमान आम डिस्कसन करिया कंटेक्स्ट। इट इज नॉट ग्रोइंग लाइक ए ट्री इन बल्क डॉट मेक मैन बेटर बी और स्टैंडिंग लॉन्ग an oak 300 years to fall a log at last dry bald and sere a lily of a day is fairer far in May
although it fall and die that night. It was the plant and flower of light in small proportions with just beauties see, and in short measures life may perfect be. तो फास्ट stanza प्रथम ଯିବା it is not growing like a tree. it means ଏଠାରେ ମଣିଷକୁ କୁହାଯାଇଅଛି ବା ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତିକୁ କୁହାଯାଇଛି। in bulk ତ bulk ଅର୍ଥ ହେଉଛି ବିଶାଳ, ଡଥ ହେଉଛି ଯାହାକି ପୁରୁଣା ଇଂରାଜୀ ୱାର୍ଡ଼, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଡୋଜ୍ ଭାବରେ ବ୍ୟବହାର କରାହେଉଛି ଏଟାକୁ। ତ ମେକ୍ ମ୍ୟାନ୍ ବେଟର୍ ବି और स्टांडिंग लंग एंड ओक। स्टांडिंग माने ठिया हेबा, लंग एंड ओक तो दीर्घ समय धरि जेमती बहुत दिन जेमती गोटे ओक ट्री बंची रही मिनिमम 300 इयर्स 300 वर्ष पर्यंत टू फॉल ए लॉग एट लास्ट। तो परिशेष गोटे गछर गंडी पड़ी तो लग हूँ गोटे गछर गंडी परी। ड्राई अर्थ शुष्क, बोल्ड अर्थ जहाँकि थुंटा हो पत्र विहीन। तो सेरे अर्थ शुष्क हो। तो एठारे इट इज नॉट ग्रोइंग लाइक ए ट्री इन बल्क डथ मेक मैन बेटर भी। तो गछ परी पृथुलकाय बा विशाल तार जो आकार हेले मध्य मनीषर जो शरीरटा वो शक्तिशाली हेले जड़े लोक को आमे अधिकतर बा ताकू आमे भल भाव तो भल लोक बा महान लोक बोली कहि परिबा नाही। तो इट इज नॉट ग्रोइंग लाइक ए ट्री। तो सही व्यक्ति जदि गछ बड़ी विशाल हेले मध्य ताकू आमे गोटे इन बल्क डट मेक मैन बेटर भी ताकू आमे भल मनीष बोली कहि परिबा नाही बा महान लोक बोली कहि परिबा नाही। और आउटस्टैंडिंग लॉन्ग एंड ओक 300 इयर्स। तो बलिष्ठ ओक गछ परी दीर्घ जीवन यापन करुवा लोक को मध्य आमे महत लोक बोली कहि परिबा नाही। और आउटस्टैंडिंग लॉन्ग एंड ओक 300 इयर्स। ओक गछ जदि 300 वर्ष पर्यंत बंची रहे किंतु परिशेष टू फॉल ए लॉन्ग एट लास्ट। तो परिशेष सुखिला काठ गड़े परिणत हुए जहाँकि लग हूँ काठ गंडी बा काठ गड़ बा गछर जो गंडीटा। तो शेष से सुखिला काठ गड़े परिणत हुए। ए लिली ऑफ ए डे इज फेरियर फार इन मे। लिली हूँ एक फूल तो से जो फूलटी फुटी थाए गोटे दिन पाई। तो फेरियर अर्थ हूँ जहाँकि अधिक सुंदर ता मे मासरे अधिक सुंदर देखा जाए। तो अल्दो अर्थ जदियो इट फॉल एंड डाई दैट नाइट ताहा जदि पड़ी जाए बा झड़ी जाए डाई दैट नाइट बा से गोटे रात्रि भितर मरी जाए। इट वाज द प्लांट एंड फ्लावर ऑफ लाइट। प्लांट अर्थ हूँ जो उद्भिद एंड फ्लावर हूँ गोटे फूल ऑफ लाइट। तो एठारे लाइट तो लाइट रो अर्थ हूँ ब्यूटी एंड ब्राइटनेस विजडम आइडियल एंड स्पिरिचुअल। तो इट वाज द प्लांट एंड फ्लावर ऑफ लाइट इन स्मॉल प्रपोर्शंस। तो प्रपोर्शंस रो मीनिंग हूँ कौन सी जिनिसर आकार वो आकृति, कौन सी जिनिसर आकार वो आकृति जहाँकि प्रपोर्शंस
वी जस्ट ब्यूटी सी तो से जो लिली फूलटी आम सुंदरता को देखू एंड इन शॉर्ट मेजर शॉर्ट माने जो स्वल्प समय तो मेजर हूँ एक जहाँकि माप बोले आम कही था तो सर्ट मेजर अर्थ हूँ स्वल्प जीवन सर्ट मेजर स्वल्प जीवन समय जहाँकि लाइफ में परफेक्ट बी तो परफेक्ट हूँ गोटे पूर्णांग बा गोटे आदर्श तो बर्तमान आम बुझा ए लिली ऑफ ए डे ए लिली ऑफ ए डे अति सूक्ष्म व मनमुग्धकर सुबासित बसंतकालीन लिली गोटे दिन पर फुटे एवं यह देखा अति सुंदर इज फेरियर फार इन मे तो मे मासरे यह देखा अति सुंदर ऑल्दो इट फॉल एंड डाई दैट नाइट जदियो ताहा से रात्र मरी जाए झड़ी पड़ी बा मली जाए झड़ी पड़ी थाए तो यह सौंदर्य और उज्ज्वलतार प्रतीक किपरि इट वाज द प्लांट एंड फ्लावर ऑफ लाइट यह हूँ सौंदर्य और उज्ज्वलतार प्रतीक लाइट अर्थ हूँ एठारे उज्ज्वल हो पार बा सौंदर्य हो पार इन स्मॉल प्रोपोर्शंस वी जस्ट ब्यूटी सी इन स्मॉल प्रोपोर्शंस तो कौन सी जिनसर जो आकार और आकृति आम सुंदरता को देखा पाई था एंड इन शॉर्ट मेजर्स लाइफ में परफेक्ट जोटा कि स्वल्प जीवन भितर से पूर्णांग बा आदर्श किभली हो पारि तो यही दुई जो उदाहरण तो कवि यही सिद्धांत उपनीत होती जे तो क्षुद्र आकार विशिष्ट वस्तु आम प्रकृत सौंदर्य देखा पाऊ तो सहीपरि जड़े लोक स्वल्प जीवन काल मध्य उत्कर्ष लाभ कर एंड इन शॉर्ट मेजर्स लाइफ में परफेक्ट भी तो जड़े पूर्णांग जीवन बा आदर्श जीवन लाभ कर तो यह थिला आमर द नोबल नेचर विषय तो पिला भल भाव बुझी पाइथिबो बोली आशा।